उसने 9mm की पिस्टल निकाली, जरा ऐवान की तवज्जो दरकार है। 9mm की पिस्टल निकाल के साइड में रखी कि आपको तो पता है फौजदारी वकील हो कि पुलिस की तहवील से जब कोई भाग जाता है तो उसको मार दिया जाता है। मैंने कहा क्या बात की हजरत, लेकिन मैंने कहा हम पठान तो मुसल्लियों पर बिस्मिल्लाह भी नहीं पढ़ते हैं। मैंने कहा तुम्हारा चिनोट भी मालूम है, मुल्तान का घर भी मालूम है और लाहौर का घर भी मालूम है। उन लोगों में हम नहीं है शरीफों में कि मार खा के खामोश होते हैं। खुदा की कसम ऐसे खूंखार वीडियो बन जाते हैं कि लोग अपनी रैंक तक भूल जाते हैं।